हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैट रिपेयर अड्डा। तो दोस्तों, ये पार्सल आया है आंध्र प्रदेश से एस के जनबसा। तो इसके अंदर क्या चीज़ है यार, मिठाई भेजी है उन्होंने सारे। अब देखते हैं इसमें क्या चीज़ है। ओहो, इसमें है ग्लव्स। 2 पेयर ग्लव्स हैं जिनके 5 चेंज होने हैं और कुछ ज़्यादा कुछ खास काम नहीं है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर किसी को बैट रिपेयर कस्टम न्यू बैट की रिक्वायरमेंट तो ऑन स्क्रीन अपना मोबाइल नंबर मिलेगा, सीधा वहाँ से मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर दो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दो दोस्तों।